हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब। आई होप आप सब ठीक होंगे। अक्सर हर किसी के घर में दाल या सब्ज़ी ज़रूर बच जाती है और एक बार जो वो दाल सब्ज़ी खा ली तो दोबारा खाने का मन बिल्कुल भी नहीं होता है। तो उससे हम करें तो क्या करें? तो घबराइए मत। अब हम उसी दाल और सब्ज़ी से एक नई रेसिपी तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने एक बर्तन में थोड़ा-सा आटा लिया और जो मेरी दाल बची हुई थी, मैंने उसको हाफ़ करके उसमें डाल दिया। मैंने पूरा एकदम से नहीं डाला है, मैंने हाफ़ करके उसमें डाल दिया और उसमें फिर मैंने थोड़ा-सा बारीक कटा हुआ प्याज डाला और आप इसमें टमाटर या कोई और सब्ज़ी मिक्स करना चाहें, तो आप उसमें वो भी कर सकते हैं। फिर उसके बाद मैंने इसमें कुछ बेसिक से मसाले डाले जैसे लाल मिर्च, धनिया पाउडर, थोड़ा-सा गरम मसाला और नमक। नमक मैंने थोड़ा कम ही डाला क्योंकि दाल में पहले से ही नमक था, तो ज़्यादा तेज़ नमक ना हो जाए इसलिए मैंने थोड़ा कम ही डाला है। आप भी अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें डाल लीजिएगा। फिर उसके बाद मैंने इसको अच्छे से गूँथा और फिर मैंने जो ये लगा कि इसमें और भी दाल डलनी है, तो मैंने जो मेरी दाल बची हुई थी, मैंने इसमें सारी दाल डाल दी। फिर उसको फिर से मैंने अच्छे से गूँथा। अगर इसमें ये लगे कि इससे भी ये अच्छे से गूँथ नहीं रहा, तो इसमें बाकी आप अपना पानी का यूज़ करके अपना आटा तैयार कर लीजिए। आप अपना आटा अपने हिसाब से कितना टाइट करना है या कितना पतला करना है, आप उस हिसाब से अपना रख लीजिएगा। फिर उसके बाद मैंने उस आटे से लोई बनाई और गोल शेप में मैंने रोटी से बनाई। आप अपनी मर्ज़ी से जिस शेप में बनाना चाहे, कोई ट्रायंगल या जो भी आप शेप देना चाहे या गोल रोटी की शेप देना चाहते हैं, तो जो भी शेप आप देना चाहते हैं आप दे दीजिएगा। देखिए फिर मैंने इसको तवे पे डाला और दोनों साइड से अच्छे से सेका। फिर उसके बाद मैंने इस पे दोनों साइड से देसी घी लगाकर अच्छे से सेकने दिया। ये हमारा देखिए जो हमारी बची हुई रात की दाल या सब्ज़ी थी उससे कितना अच्छा पराठा बन के तैयार हो जाता है। ये हमारा सुबह का नाश्ता जो हम बहुत खुश होके खाते हैं, हमारा तैयार हो गया है। तो आप भी अपने घर में ये डिश ज़रूर तैयार कीजिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि ये रेसिपी किसी ने अपने घर में ट्राई की है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना और बाकी वीडियो भी मेरी जो है उसको लास्ट तक ज़रूर देखना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।